हेलो नमस्ते, मैं हूँ कविता और आज हम एक दादी जी का नुस्खा बना रहे हैं, बेसन का शीरा। ये आप 8 महीने के ऊपर के बच्चे को दे सकते हैं। कभी भी बच्चों को सर्दी ज़ुकाम बहुत तकलीफ़ दे रही है और उन्हें क्विक रिलीफ चाहिए, इंस्टेंट एनर्जी चाहिए, क्योंकि बहुत थक जाते हैं बच्चे जब उन्हें सर्दी या ज़ुकाम आती है तो ये बेसन का शीरा उन्हें बना के दीजिएगा। ये बहुत ही डिलीशियस भी रहता है। तो क्विकली देखते हैं, चलिए इसे कैसे बनाते हैं। तो एक पैन में मैं घी डाल रही हूँ। सारे जो इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर गए हैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिस्ट है, आप देख लीजिएगा। तो उसके बाद बेसन ऐड किया है मैंने, इसे इंग्लिश में चिकपी फ्लोर भी कहते हैं। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिएगा। ये एक पेस्ट की तरह फॉर्म हो जाएगा और इसे भुनना है हमें जब तक इसका नाइस स्मेल ना आ जाए। बेसन जैसे बेसन का लड्डू हम बनाते हैं वैसे ही स्मेल आएगा, बहुत अच्छा सा। तो तब तक हम इसे ऐसे ही रोस्ट करते रहेंगे ताकि ये पैन में चिपके भी ना। तो 2-3 मिनट ऐसे करने के बाद हम इसमें दूसरे और मसाला डालेंगे। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इलायची का पाउडर और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और हल्दी का पाउडर। इन सबको मैंने बहुत कम मात्रा में डाले हैं ताकि ये बच्चों को बहुत हार्श ना लगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा मसाला पड़ जाएगा तो उन्हें ये स्वीट पसंद नहीं आएगा। इन सबको ऐड करके हम अच्छी तरह से फिर से 2-3 मिनट इसे भून लेते हैं। उसके बाद हम डालेंगे दूध, या पानी भी यूज़ कर सकते हैं, या कोकोनट मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं, आलमंड मिल्क वगैरह आजकल बनाते हैं जो। और उसके बाद इसे स्वीटन करने के लिए मैं ऑर्गेनिक जैगरी पाउडर या गुड़ का पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें नॉर्मल शुगर भी डाल सकते हैं, या फिर खारी पाउडर की रेसिपी हमने पोस्ट की थी, उसे नीचे लिंक दूंगी, वो भी डाल सकते हैं। कुछ भी स्वीटन करने के लिए आपके टेस्ट बड के अनुसार डाल लीजिएगा और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते रहिएगा। ये रियल टाइम वीडियो है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना वक्त, मतलब बहुत कम ही वक्त में ये गाढ़ा बन जाता है, बहुत अच्छी तरह से क्रीमी लुक मिलता है इसका। थोड़ा गाढ़ा भी पी सकते हैं या फिर इसे पतला जूस की तरह बना के भी पी सकते हैं। इसे आप दिन में बच्चे को 2 बार दीजिएगा तो बहुत जल्द ही असर दिखेगा आपको। और इसे बड़े भी ले सकते हैं। ये इंस्टेंट एनर्जी देता है, क्योंकि थकान जो ज़्यादा होती है उस वक्त में, ये बेसन से जो बनाया गया है इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलेगी। तो इससे आप गार्निश करने के लिए ड्राई फ्रूट्स थोड़ा घी में रोस्ट करके भी डाल सकते हैं, डेकोरेट कर सकते हैं। बच्चे को अगर पसंद है तो ज़रूर डालिएगा, या फिर ड्राई फ्रूट पाउडर भी डाल सकते हैं इसके अंदर। तो हमारा बेसन का शीरा सिंपल सा रेसिपी रेडी है। तो अगली बार जब भी आप एक घरेलू नुस्खे के बारे में सोचें तो इसे ज़रूर बनाइएगा सर्दी के मौसम में, या नॉर्मली भी इसे आप इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए पी सकते हैं। तो आपको कैसी लगी ये रेसिपी हमें लिख के बताइएगा नीचे कमेंट में। हम मिलते हैं अच्छे अगले रेसिपी में अगली बार। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार और बाय बाय।